Praise be to God. परमेश्वर की स्तुति हो। For our meditation, shall we turn to the book of the Gospel according to St. John, chapter 3, verse 8. नामता के जिन पुस्तक जगिंग इन पाय से के गॉस्पल जो यानिस कल नंग बालाएं के ठहर के बप्रा। हमारे ध्यान के लिए युवना का सुसमाचार तीसरा अध्याय का आठवां वचन की ओर हम हमारी शास्त्र को खोलेंगे। The wind bloweth where it listeth, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh and whither it goeth. So is everyone that is born of the Spirit. Kalayer ka be katshak ba kaman, but mi yos niyo yung jing sawajong ka, and raymim tip nang no kawan, lem ni siya no kanlej, kumta long ubriw baro ubalaka na umunsiyem. Today is supposed to be a tiring meeting day. Today is supposed to be a tiring meeting day. आज बाट जोने की सभा का दिन है। We all should get filled in the spirit. हम सब आत्मा में भरपूर होना अवश्य है। Here we read about the wind of the Holy Spirit. यहाँ पर हमने जो हवा के बारे में पढ़ा है ये पवित्र आत्मा को दर्शाती है। The Lord has promised His Spirit upon all flesh. सब प्राणियों पर अपना आत्मा उंडे लूंगा ऐसा परमेश्वर ने वायदा किया है। Whether we are Jews, whether we are Greeks, whether we are bond, whether we are free, we are all made to drink of one spirit. चाहे हम यूनानी हो, चाहे हम यहूदी हो, चाहे हम दास हो या स्वतंत्र हो, एक ही आत्मा से हम सबको पिलाया गया है। In the house of Cornelius, when the Spirit of God came upon them as Peter was preaching, then they saw. Then Peter says, God is no respecter of person. He has anointed them as He had anointed us before. Haga yeng jong Cornelius kat bau Petrus dang elam. कुर्नेलियुस के घर में जब पत्रस प्रचार कर रहा था तो वहाँ पर पवित्र आत्मा उतर के आया। पत्रस कहता है कि परमेश्वर किसी व्यक्ति का भेदभाव नहीं करता है, जैसा उसने अमी पवित्र आत्मा से भर दिया है वैसा उनके ऊपर भी उसने पवित्र आत्मा उंडेला है। According to prophet Joel, he says, in the last days, but उन्हें थोड़ा जोएल वहाँ की सीन की बात दो। योहेल भविष्यद्वक्ता कहता है कि अंतिम दिनों में, we are in the last days, इधर मंत्र है कि सीन की बात दो। अभी हम अंतिम दिनों में हैं। Every man, every woman, every boy, girl, and elderly ones, we should all be filled with the power of the Holy Spirit. हर एक स्त्री पुरुष, हर एक लड़का लड़की, सभी लोग पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से भरपूर होना चाहिए। If you have not received the Holy Spirit today, it is a golden opportunity. As Pastor mentioned, tonight there is a tarry meeting, last tarry meeting. Don't miss that. Balak, dan apreng jepi ki bampun ya apreng yang mesti mukul kembali pastor lapan bana mentan bahsi pahuji sibit dan menmin kandan ke tarry meeting, but one num tap ya kata pin ya apreng yang mesti. यदि आप तक पवित्र आत्मा का अभिषेक नहीं पाए हैं तो आज रात को हमारी आखिरी बात जोने की सभा है, वो आपके लिए एक स्वर्ण संधि है, आप उसे कब छोड़ना नहीं। विंड इज अ पावर, हवा में सामर्थ्य है। सो देयर आर थ्री थिंग्स व्हिच मैन हैज नॉट फाउंड टू कंट्रोल, फाउंड वेज टू कंट्रोल। ही डन लाइटली के बहु ब्रिय उमला बसंचिया रखे। ऐसी दीन बातें हैं जिसे मनुष्य अभी तक अपने नियंत्रण में नहीं रख पाया। वन इज वाटर, निकंगरे का एक तो पानी है। वन इज फायर, बगर आम बार का डिंग, दूसरा आग है। यू वुड हैव हर्ड अबाउट फॉरेस्ट फायर्स, डेज एंड मंथ्स टुगेदर इट कीप्स बर्निंग बर्निंग इन प्लेसेस लाइक ऑस्ट्रेलिया एंड रशिया एंड सो मेनी प्लेसेस। बट प्ले अ सोर्स ऑफ अंकिता की जिंग इन जंग की खलाओ रोशा।
जंगल में लगने वाली आग के बारे में हम पढ़ते देखते हैं कि वो कई दिनों तक महीनों तक चलती रहती है, जैसे रूस जैसे देशों में होती है. They try to extinguish fire from above, nothing is happening. वे ऊपर से भी उस आग को बुझाने की कोशिश करते हैं लेकिन ना कामयाब रहते हैं. The third thing is wind. Man has not found ways to control the wind. But kebalai ke dekel air ubri umdan penuga-duga lat umpat sem ya kenuga-duga lat ban persencia dekel air. और तीसरा हवा है, मनुष्य अब तक ऐसे कोई मार्ग नहीं खोजा जिससे वो हवा को अपने नियंत्रण में रख पाए. If man cannot find out a way to control this natural wind, how can he control this supernatural wind? Tela da ubri umpat lam ya kenuga-duga lat ke lenti ke bor ya ke ban sencia ya gini ke bor jangka mereka kenuga ulah ya ke ban sencia ya kita ke bor ke pada selendan. ऐसी प्राकृतिक हवा को अपने नियंत्रण में रखने के लिए यदि मनुष्य कोई मार्ग नहीं खोजा है तो उससे बढ़कर प्रकृति के ऊपर जो अलौकिक आग है उसे अपने नियंत्रण में कैसे रखेगा? There are apart from that, there are those who have received the Holy Spirit and they have lost the unction. But na lor kani kidan kita ke bele apdang ye umun se mako indre kila do no ye gi to pa ho jang ke. और ऐसे भी कुछ लोग हैं जिन्होंने पवित्र आत्मा के अभिषेक को पाकर बाद में उसे खो दिए हैं. But we all admit, but our pride doesn't allow us to openly confess that the anointing which I had earlier, I don't have it now. Ni baro ni la ni dan ya gani ndai kejing sarong kejing kampala ingi ya ka bangin pla bangila do no ya kata kejing pensle ka bangila ya pun yang mensua. हम सब तो इस बात को मानते तो हैं, लेकिन हमारे गमंड हमें सबके सामने ये इकरार करने के लिए नहीं छोड़ता है कि पहले दिनों में मेरा जो अभिषेक था अभी मुझे वो अभिषेक नहीं है. As I told you earlier, wind is a power. कम मगलांग भी मनुष्या कदा का ले कदी का बोर. जैसे मैंने पहले आपसे कहा, ये हवा में भी एक सामर्थ है. We see three groups of people in the Bible. हम शास्त्र में तीन झुंड के लोगों को देखते हैं. They were all famous. बारो की लंगिता की पाव नाम. वे सब मशहूर थे. They all have done so many wonderful things for the Lord. But बारो की लंग ले एक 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 बार फलान ना कुमिताओ ट्राई. वे सब परमेश्वर के लिए कई अद्भुत काम किए. One group, their strength was diminished. तेन रे इंगता का बोर के जंकी कला दोनों. लेकिन अंत में उनका सामर्थ्य घट गया. But there is another group. लेकिन और एक झुंड है. They preserve their strength. कीरी कंडंग लगे जगह बोर. वे अपने सामर्थ्य की रखवाली किए. But in the Bible it says you should go from strength to strength. That is the third group. बात का बाइबल गांव में फिर डंकाम या का बनले ना का बोर शे का बोर कनी का लंगता का एक एक बलाय. लेकिन शास्त्र में लिखा है हाँ बल पर बल प्राप्त करते हुए जाना चाहिए, यही तीसरा झुंड है. We see about Samson. We see his strength was gone from him. नहीं पुलिस पांग सैमसन कुम्नो का बोर कला लेना नो. शिमसोन के बारे में देखते हैं कि उसका सामर्थ उससे दूर हो गया. In Deuteronomy 32 verse 36 we read the strength of Israel had departed from them. बात अगी Deuteronomy अर्पुआर कटकर कब लाइफ उन्हें देंगी पुले बाका बोर जंक इस्राएल का लेजना न की. व्यवस्था विवरण 22 का 36 में हम पढ़ते हैं कि इस्राएल का सामर्थ उनमें से निकल गया है. In Psalms 31:10, David says, "My strength has departed because of my iniquity." बात अगर साम का बलाइफ हुए कटकर कब शिफ़ाउ डेविड वांग बाका बोर का लेजना नंगा नंबर के जिम बमहक के जाम. भजन संहिता 31 का 10 में दाऊद इस प्रकार से कहता है कि मेरी अधर्म के कामों के कारण मेरा सामर्थ्य मुझसे दूर हो गया है. About Ephraim it is mentioned because he mixed with the people, mixed with the heathen, his strength was gone. And he could not stand before the enemy. In the day of battle he had to turn his back. बात उन्हीं नंबर बा उलाय खले बगीचा की ब्रियो की बम रूप ले बगीचा की नौ मिनट ले थाव अधीन बा उला दो उला हक का थमा का जो उला दो नौ एक तक बोर. एफ्रेम के बारे में हम देखते हैं वो अन्य जातियों के साथ मिलजुल कर रहने के कारण उसका सामर्थ्य उससे निकल कर गया और इसलिए युद्ध के दिन में वो पराजित हो गया, वो शत्रु के सामने अपना पीठ दिखाया. As I told you earlier, they were all famous. They have done so many good things for the Lord. जैसे मैंने कहा वे सब मशहूर थे, उन्होंने परमेश्वर के लिए कई बड़े बड़े काम किए थे.
But there was a group, they preserved their strength. Neka dan par kata ka kanhun ka basmar barri kandang lage jang bor. Lekin aur ek jund hai, ve apni samarth ki rakwali kiye. For example, Caleb. Kum ka nuksau Caleb. Udaran ke liye Caleb. The strength which I had earlier, I have even now, he says. Wang kata ka bor ka banga dan manshwa ka dan ye ka wat mantahir. वो कहता है कि पहले दिनों में जो मेरा सामर्थ्य था अभी भी मुझ में वो सामर्थ्य और बल दिखाई देता है. Moses, his eyes were not dim and his natural force was not abated. But Moses, किता के जिंग ई का बोर जिंग ई जो की खमत जो कम शिमला बुरगत ना बट कता का बोर का बाउडन कम शिमला दुना कम शिमला लिख ना नो. मूसा के बारे में हम पढ़ते हैं कि उसकी आंखें धुंधली नहीं हुई ना उसका सामर्थ घट गया. All those who would like to see be seen in that group shout hallelujah. बाकी तो बाहर और के बाहर पिलाई के बन पड़ता है बताऊंगे हालेलुया. आप में से जितने लोग उस झुंड में दिखाए आप सब मिलकर हालेलुया बोलिए. Half hallelujah, half hearted. Sitting the pee. Aadha man hai. But I would like to mention about the third group. Main kya ye ka main tho ye ka kanhun ka balai. Abhi main teesre jund ke bare mein bataunga. A person who is righteous, he will go from strength to strength. It is mentioned in the book of Job. Long tau brio uba hok. बात उबाई नंग याद ना का बोर शक बोर कुमला था अगर टीम के जाऊं प्लेन. अयूब की पुस्तक में लिखा है कि जो धर्मी है वो बल पर बल प्राप्त करता जाएगा. एंड वी ऑल नो दैट वर्स इन द बुक ऑफ साम्स 84 दैट दोस हु स्टैंड ऑन ज़ायन दे गो फ्रॉम स्ट्रेंथ टू स्ट्रेंथ. साम को बा प्रभु साओ ये पुले बा कि तो बार के बे यंग लूम सेन कि लेट ना का बोर शक बोर. हम सब 84 वचन संहिता में उस वचन को जानते हैं जो सियोन पर खड़े हैं वे बल पर बल प्राप्त करते जाएंगे. इट्स नॉट इनफ इफ वी प्रिजर्व आवर स्ट्रेंथ we should go from strength to strength. Kam pat byang ya ka bangen ri ba sumar kan dong la ka jin klan ber ga bor ring dan kam man nang ya na ka bor shi ka bor. Itna kafi nahi hai ki hum hamari samarth ki rakwali kare lekin hum bal par bal prapt karte hue jana chahiye. We have battles ahead. The psalmist says the Lord has strengthened my hands for the day of battle. Gidan ki da ki thama ki bang hap bani khando ha ka jem ko jangi kumau nong roi sam ong trai ulapan chat bor ki ti janga ngala ban ye le ka ta thama. हमारे लिए आगे के दिनों में युद्ध है जैसा भजन संहिता वाला कहता है युद्ध के दिन के लिए परमेश्वर ने मेरे हाथों को बलवंत किया है. प्रॉब्लम्स हियर प्रॉब्लम्स देयर प्रॉब्लम्स एवरीवेयर किता की जिंगे हंग ने की जिंगे हंग ताई बकी जिंगे कलंग सौडंग. यहां पर समस्या वहां पर समस्या हर जगह समस्या है. The Lord doesn't want his children to run away from the battlefield. Oblay kwa bi khon jung ken phet yam no na kata ka madan thama. Parmeshwar ye nahi chahta ki unke bacche us yuddh ke maidan mein se bhag jaye. In the midst of all this he has got a remnant who would stand for the Lord and fight the Lord's battle. बाप डेंग जंगिने के बार उबले उडन ये कदा का कनून का बार जंगसा का कनून का बरन ये का बन यंग स्कैम बन ये ले नंगम जाऊ ट्राई. और इन सब के बीच में परमेश्वर ने कुछ लोगों को बचा कर रखा है जो उनके लिए खड़े रहेंगे और उनकी युद्धों को लड़ेंगे. आई विल कम बैक टू माय की वर्स लेटर. बांगे भी फाइव यंग से तो कर खत का बांग लाई पुलिया का बस दंग. बाद में मैं अपने मूल वचन के पास आऊंगा. टुडे आई वुड लाइक टू स्पीक अबाउट सिक्स विंड्स इन द बाइबल. बात आगे निगसिंग क्वा ये कबन क्रंच पगिन रूटली की तकिल एयर के जिम का जंगे. आज शास्त्र में बताएगी छह हवा के बारे में मैं बताऊंगा. सम आर गुड सम आर बैड वी शुड अवॉइड सम एंड वी शुड गिव आवरसेल्व्स टू सम ऑफ दीस विंड्स. कि डन की जाए कि बाबा कि डन की जाए कि बस न्यू कि डन कम ये कबन केयर ने की जाए कि बस न्यू बट ये कबन बात ये की जाए कि बाबा. उसमें से कुछ हवा अच्छी है और कुछ बुरी है. कुछ हवा को हमें अपनाना चाहिए और कुछ हवाओं को हमें छोड़ देना है. As far as some of these winds are concerned, we don't have any other choice. We have to give in because it is the path which the Lord leads us. As far as some of these winds are concerned, we don't have any choice. And then we have to give in because it is the path which the Lord leads us. ये कैसा पंगता कलंची क्या किचिम को जंगी कबंगी दे ये कबंगिया निम्दन कनु कनु कबंगी लाए कबंजीत यहाँ पिया कबंगिया ये कता कलंची कबूतराव लबु नगमंता जंगी. इन हवाओं के बारे में जब हम देखते हैं हमें और कोई विकल्प नहीं है. परमेश्वर हमें इस मार्ग में से चलाता है. हमें इससे इसमें आगे बढ़ना ही होगा. When the wind blows, it destroys everything. It takes away everything.
बात हबा का लेर का बे का पंचक एकी बारो कपन प्राण फम एकी बारो जब हवा चलती है वो सब कुछ उड़ा ली जाती है सबको सत्यनाश कर देती है इट हैज गॉट अ स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस इट हैज गॉट अ लिटरल सिग्निफिकेंस फिजिकल सिग्निफिकेंस बात का डन गता का दकल एयर का बंगला एक बा बन गया का बंगला एक बन ले द का बोर का चंगी और इसके बारे में आत्मिक मुख्यता और शारीरिक मुख्यता को भी हम देखते हैं ऑल दोस हु हैव सीन द विंड शाउट हालेलुया बारो की चोग बलाई ई एक ले एयर परता हालेलुया जिन्होंने हवा देखा है हालेलुया बोलिए सम हैव सीन विंड आई सपोज व्हाट इज द वर्ड ऑफ गॉड से Dan kembali lagi ini kelir. Penbisik apa cincin kya kata? Nobody has seen wind. Wamdan utara wamdan mana mana bila ini kelir. Kya apa mesti koi bi hawa nih deka? There was a little boy and his mother asked him, "Have you seen the wind?" Dan wayu kanarit kakmi kelakli ulang mau bani ini kelir. Ek chota ladka ta, uski ma usse sawal ki, kya tumne hawa deka hai? Yes, mom, I've seen the wind, he said. Wahai meng lagi ini kelir. वो कहता है हाँ माँ मैं तो हवा देखा हूँ Where have you seen that? हमने पहले ये कहता तुमने कहाँ देखा Look there, the wind is blowing and it is carrying away all the dust away. वो पेचताई कल एयर का बे बका रालो जितु पुम पुम बारो देखो वहाँ हवा चल रही है और सारा धूल को उड़ाकर ले जा रही है Then his mama told him, it is not the wind, it is the effect of wind. तब उसकी माँ उससे कहने लगी वो हवा नहीं है बल्कि हवा का प्रभाव है We can experience wind, we can hear the sound of wind. हम हवा को अनुभव कर सकते हैं उसकी आवाज को सुन सकते हैं I would like to mention about the first wind now. Dengarong epical air ka banding kong. Abhi main pehli hawa ke bare mein batane ke liye chahta hu. When we turn to the book of Psalms 1 verse 4. Abhi paas ek kitab ki Psalm ka lanang banding kong ghar ka Psalm. Bhajan Sahita pehla adhyay ka chautha vachan. The ungodly are not so but are like the chaff which the wind driveth away. Ki baman kim long kum ta han regi long kum ustai bajurong no kal air. The wicked they are not so. They are like the chaff which the wind drives away. Kim long kumtaan de kim long kumustai yable jurong na dakleer. Dusht log aise nahi hote. Ve us bhusi ke saman hote hain jo pavan se udai jati hain. It is called I call it wind of wickedness, wind of sin. Baje kajing khat kata kalle air jonga jing bamman kalle air jonga pom. Main se dushtata ki hawa ya paap ki hawa kahunga. Everyone who is born, whether you are born in a Christian family or a Muslim family or a Hindu family or a Buddhist family, you're all born in sin. Baro kito yung kiblaka hagan yung kapatay lagi lang kita kiblaka hagan nung nung kalong yung kila abang kiblaka kaniyam Hindu kaniyam Muslim magkano nung kajanyam na lakay kibaro kapop. आप चाहे ईसाई परिवार मुसलमान के परिवार हिंदू परिवार या बौद्ध परिवार में जन्म लिए होंगे आप सब पाप में जन्म लिए हो इवन इफ यू आर बोर्न इन अ पेंटिकॉस्टल फैमिली व्हाट लाला खाई पी एक लॉन्ग यंग पेंटिकॉस्ट चाहे आप पेंटिकॉस्ट के परिवार में जन्म लिए भी होंगे वी आर बोर्न इन सिन वी ग्रो इन सिन वी गेट परफेक्टेड इन सिन वी डाई इन सिन लखाएंगे का पाप ना सन का पाप निदांग ये टेंग का पाप बात इन यप का पाप हम पाप में जन्म लेते हैं पाप में बढ़ते हैं पाप में सिद्ध हो जाते हैं पाप में मर जाते हैं द पेंटिकॉस्टल चाइल्ड पेरेंट्स चाइल्ड डजंट ऑटोमेटिकली बिकम अ पेंटिकॉस्टलिस्ट बट इज आई खलुंग इबदंग रित याइबा डॉक्टर्स चाइल्ड डजंट ऑटोमेटिकली बिकम ए डॉक्टर कौन जंग डॉक्टर किमलोंग इमलोंग डॉक्टर कुमटो ही एक डॉक्टर का बच्चा जो है वो अपने आप ऐसे ही डॉक्टर का बच्चा नहीं बनता डॉक्टर नहीं बनता है he has to study and he has to do well and then he has to get his degree Wap ya kawan pulih, wap ya kawan pendapat ya kejeng pulih jauh bar musa yo ya ke dikri. Usse achi taraf padai karna hai, fir usse wo upadhi prapt hoga. All have sinned and come short of the glory of God. The word of God says. Baro kila lepop, bak kila dule noilin kim cimlekat saya kata ke buram kejeng pulih, angka ketien kejeng pulih. Permisu kawacan kata hai, sab log pap karte hue, permisu ki mahima se rahit ho gaye hain. Is there anyone still living in sin today?
क्या आप में से कोई भी है जो आज भी पाप में जीवन बिता रहे हो? Today Jesus is extending his invitation. आज यीशु आपको निमंत्रण दे रहा है. As we read in the same psalm, God wants you to be in the congregation of the righteous. जैसे इसी वचन संहिता में हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर धर्मियों की मंडली में उपस्थित है. The greatest sinner can become the greatest saint. सबसे बड़ा पापी सबसे बड़ा संत बन सकता है. Cannibals were changed. Head hunters were changed. नरभक्षी बदल गए. जो लोगों की सिर काटते थे वे बदल गए. When Pastor Don visited a house in Papua New Guinea. अब आई पास्टर डॉन ने लिखा एक वे का लंगियंग पापा न्यू गिनी. जब पास्टर डॉन पापा न्यू गिनी में एक परिवार को संदर्शन करने के लिए गया. He had to stay that night in the house of a tribal chief. बाले जे एक बंसा आगता का मेट आगता का येंग जंग उता उरंग बा रनी उता उ बकली दो जंग आगता का बलंग जंग आगता का जंग का ट्राइब. वहां पर एक रात उनको जो वहां का गोत्र का मुखिया है उनका घर में रहना पड़ा. So he took him to the backyard and showed him all the leftovers, skull, bones of human beings. They have a pie, saudang jiu yi, ye kita ki klik brio, jang kita ki brio ke ba layap ke ba lapchapaniam. वह उनके उनको उनके घर के पिछवाड़े में ले जाकर दूसरे लोग जिनको उन्होंने मार कर खा लिए थे उनकी हड्डियों को सब दिखाया. He not only killed them, he ate them up. उन्होंने उनको मार डाला. इतना ही नहीं बल्कि उनको खा भी लिया था. He was telling pastor, pastor, had you come here about 10 years back, by now you would be in the cooking vessel. But pastor ni long tau bla wan udai pastor bla wan hang ni si post nam men shua. Usne pastor se kaha, pastor ji yadi aap 10 saal pehle yahan aate to aap bhi us khana pakane ke bartan mein hota. The gospel of salvation, gospel of deliverance, gospel of redemption transformed him altogether, and he turned out to be a saint. Ndai kata ka gospel jang kata ka jing sus pa ka gospel jang ka jing penim ka gospel jang ka jing pelai. उदार का सुसमाचार, महिमा का सुसमाचार, छुटकारे का सुसमाचार पूरी तरह से उसे रूपांतरित कर दिया था. There is no sinner who is so wicked that his blood cannot redeem. Dan ke uno uno nong pop kiba बशरखई बगी बात पप अदो कता कता कि बकस नाम को जो तीसु कमला बन से उस पाए कि ऐसे कोई भी पापी नहीं है जो इतना भयंकर पापी हो कि उसका खून जो है उसका लहू चुराया ना जा सके. टुडे यू शुड गिव योर हार्ट टू जीसस. देयर इज नो अदर वे. आगे नहीं कर सी भी डन कम ये का बनाई टी डन जंप ये जीसु डन चु डक वही पर गलंटी. आज आप अपना हृदय यीशु को दीजिए और दूसरा कोई भी मार्ग नहीं. देयर इज अनदर ग्रुप ऑफ पीपल. और एक झुंड के लोग हैं. They were living in the fellowship of the saints. They were living as saints for some time, and they have gone back into the world. किम आगने का जंग ये स्लॉक जंग की रुखो, किम आपरिंग जंग की रुखो, इन्हें की डन पर कता के ये देव का प्रसाईं. वे संतों की सेवागीता में थे, संतों कर जीवन बिताते थे, लेकिन अभी लौट कर दुनिया में चले गए. Today is the day of salvation. You would have gone away from God, but even now He is extending His hands. That you should fall again into his hands. Kene kede ke sngi jang ke jipnim bat menta try dang khat je pi yak ba pin wan phai pat bat yak ba pin de yak ba ni phai pat che ko par sai. Aaj hi utar ka din hai. Aap chahe parmeshwar se dur bhi gaye honge lekin wo apni haathon ko bada kar rakha hai taki wapas aap uske haathon mein gir jaye. Don't say I cannot leave these habits. Where if the son delivers you, he shall be delivered indeed. Return to if the son sets you free, he shall be set free. But I will try long ba no uno wadan na prengi jing sha te sha hom try long ba la la khun up lai lu ye pi da shi sha phlong ki ta ki ba lai lu. मैं अपनी आदतों को बदल नहीं सकता ऐसा मत बोलिए. यदि पुत्र आपको स्वतंत्र करता है तो आप सचमुच स्वतंत्र हो जाओगे. And the fashions of the world, it is dragging many people away into the world.
bat ke rong phong jang par thai ka khring na ba ka patan che ki babun che ka par thai ye duniya ki fashion rang dang jo hai logon ko kheench kar le ja raha hai once upon a time they lived as children of god she say na ka por na im gum ki khon ki chau blai ek samay par var parmeshwar ke bacche hokar jeevan bitaye god had healed them of so many sicknesses god had answered many of our prayers right now ma bhi pap ki jil pan kiya ki jing pang ji bawa ki juba ko bon ki jing duai ki jing परमेश्वर ने उनको कई बीमारियों को से छुटकारा दिया उनकी कई प्रार्थनाओं का उत्तर दिया था सो देन व्हेन दे वर एट द पॉइंट ऑफ दैट दे क्राइड अनटू द लॉर्ड एंड गॉड डिलीवर्ड देम बात अब आगे दंड अपने की जिन जिन जार के अंग उतराए बहुत उतराए ला पलट लो ये की उनकी संकट के समय में जब वे परमेश्वर की ओर पुकारी परमेश्वर ने उनको छुटकारा दिया रिसेंटली आई केम अक्रॉस एन इंटरेस्टिंग स्टोरी हाल ही में एक नर्सिंग विद्यार्थी से मिला ए लेडी वॉज डाइंग इन द हॉस्पिटल ए लेडी वॉज डाइंग इन द हॉस्पिटल बट वे लॉन्ग बे कलमीर हॉस्पिटल एक स्त्री अस्पताल में मरने की हालत में थी शी क्राइड अनटू द लॉर्ड वो परमेश्वर की ओर पुकारी लॉर्ड हील मी एंड एक्सटेंड माय लाइफ परमेश्वर मुझे चंगाई देकर मेरे जीवन काल को बढ़ाइए सेड गो आई हैव एक्सटेंडेड योर लाइफ बाय 45 इयर्स बट रॉन्ग मंदा गला आई उससे कहा गया जाइए मैंने आपके जीवन का 45 उम्र और भी बढ़ा दिया है And then, oh, she was overjoyed. वो बहुत अधिक खुश हुई How wonderful it is God has extended 45 years to my lifespan. Oh, जो कन्नो का लंगा वो फलाबू ट्रायल अपन जलान शेषु सो सब संस्नेम ये के जिगम के जाया कितना आश्चर्यचकित तरीके से परमेश्वर ने 45 साल और भी मेरे जीवन में बढ़ाया है She went to a beauty parlor. कॉलेज जगह तक ब्यूटी पार्लर उसके बाद वो ब्यूटी पार्लर में गई She went for a face makeup. वो वहाँ जाकर अपने चेहरे का मेकअप करा ली और नाक का मेकअप करा ली You would have heard about plastic surgery and all. You would have heard about plastic surgery. प्लास्टिक सर्जरी आपने प्लास्टिक सर्जरी के बारे में सुना होगा Then she also went for something called liposuction. लिपोसक्शन कहने वाली एक शल्य क्रिया के लिए भी वो आगे बढ़ी यू नो दे टेक पार्ट्स फ्रॉम द थाइस एंड देन स्टिक एंड योर कॉम्प्लेक्शन ऑल टुगेदर चेंजेस बात रंगता कि अट या डो नगिल बंग लने ननु नग बंता जक मेट कि ता आका खमत गय पी बका डोर खमत मंता कला कलाबक लबंग आपकी जांघों से कई बागों को लेकर आपके चेहरे पे वे लोग चिपका देते हैं जिसका कारण आपका रंग अधिक खूबसूरत हो जाता है Then she dyed her hair also. उसने अपने बालों को भी रंगीन कर दिया praise be to God. परमेश्वर की स्तुति हो It took few months. तांगा पो खंडियात बनाए ऐसे कुछ मैंने बीत गए Then afterwards, as she was coming back home, जब वो वापस अपने घर लौट रही थी She was hit by a car and she died. She was hit by a car and died. बार कला शातन रहा के कली बकला यम एक कार उससे टकराया और वो मर गई Then she went to God and said, Lord, you promised 45 years. बगलों में उतराए त्राइम ला कुलर यंगा साफ़ुसंस नम फिर वो परमेश्वर के पास जाकर बोलती है कि परमेश्वर तुमने 45 उम्र बढ़ाएगा करके वायदा किया था As if to accuse God that he had lied to her. बात कुंबा का कन्ना पॉप यो ब्ले ये कता के जिंग बहु पन्याप ये कहा वो पाप परमेश्वर को दोष देते हुए ये कह रही थी कि परमेश्वर ने उनसे झूठ बोला था And the Lord gave her a cool reply. God gave her a cool reply. बहु ब्ले लश जुबां बहुत ही आसानी से परमेश्वर ने उनको उत्तर दिया इट वॉज यू आई डिड नॉट रिकॉग्नाइज यू अच्छा आप वही स्त्री है मैं आपको पहचान नहीं पाया
You are altogether changed. I did not recognize you. God extends your life not to live in the worldly way, you must understand. परमेश ने आपके जीवन को बदल दिया है, लेकिन संसारिक तरीके से जीवन बिताने के लिए ऐसा नहीं बदलाया करके आप याद रखिए. If there is someone who's going for makeup, then trying to beautify yourself, kindly stop it today. Jaladan menung-menung ni kibat le yak makeup yak banpan babriu yaladi sobha sange no nanu mentaga singi. Yadi aap me se koi ho jo makeup karte ho, jo apne aap ko sundar banate ho, aaj hi is baat ko khatam kar dijiye. Whatever beauty God has given you, whatever complexion God has given you, that should be sufficient. जो सुंदरता परमेश्वर ने आपको दिया है, जो रंग परमेश्वर ने आपको दिया है, वो काफी है. Even if you don't listen to us, you should listen to the testimonies of our youths whom the Lord has taken to hell and heaven. आप हमारी बात नहीं मानने से भी आप उन जवानों की बात को मानिए जिनको परमेश्वर ने स्वर्ग और नरक दिखाया. One of our girls was taken to hell. One of our girls was taken to hell. हमारी एक लड़की को परमेश्वर ने नरक ले गया. Then she saw a boy who was just running here and there. उसने देखा कि एक लड़का यहाँ वहाँ दौड़ रहा है. You could not stay in a place. उम्ला एक बन यंग नशी जगह. वो एक जगह पर खड़ा नहीं रह सका. When she observed, she saw worms around his hair, his neck. दे बकला पे चिन यू कलाई ई ये किता की वे लेने की संग यहाँ करने का रंडंग का जो. जब उसने ध्यान से देखा तो देखा कि उसके गले में कई प्रकार के कीड़े लिपटे हुए हैं. Then he asked, why has he got? She asked, why has he got these worms around his neck? दे कला कली यू बले ही वापी डेंगे की तो की संग यहाँ का रंडंग का जंग भी. तब उन्होंने पूछा कि इसके गले में ऐसे कीड़े क्यों लिपटे हुए हैं? When he was in this world, he was using spray. That is why he is suffering now. Man bau dang imagine ko pertai lo pendon kam ya kata ka spray bat menta uhap ya ka bansha sitam na kamta kata. जब वो संसार में था तब वो स्प्रे इस्तेमाल करता था, इसलिए अभी वो कष्ट उठा रहा है. Okay, you use all kinds of spray and tomorrow you'll have to stand before God. बात भीड़ आप नन का मेघ न्यू किन्हों की जाए स्प्रे रूह नहीं कन्मा पे ना बनियंग आ कमा जाऊं ब्लेड. आज अब सब प्रकार की स्प्रे इस्तेमाल कीजिए, लेकिन याद रखिए कल आपको परमेश्वर के सामने खड़ा रहना होगा. God showed her another girl, and Satan had taken a clipper and trying to pull her nails. बार उबले लोपनी बियंग ये इताई लंक में यका वही का खना कंधे बार कता का कंजा कब जिंखप यंगी की तरसेम कब प्रशंग ये कबन परमेश्वर ने उससे और एक लड़की दिखाया. शैतान ने क्लिपर लेके उसके हाथ के नाखून खींच कर निकालने का कोशिश कर रहा था. She would cry and scream, but still he would not leave. Then afterwards, again that would grow. Again the process would be repeated. वो चिल्ला रही थी, रो रही थी, लेकिन शैतान उसे नहीं छोड़ा, उसके नकुन को निकाल दिया. फिर वो नकुन बढ़ते गया और रिस्क्रिया बारंबार होता गया. When she asked Jesus, why is he doing that to her? Jesus said, when she was in the world, she was using nail polish. जब उस लड़की ने यीशु से पूछा कि ऐसे क्यों हो रहा है, तो यीशु ने उत्तर दिया, वो इस पृथ्वी पर रहते वक्त वो नेल पॉलिश इस्तेमाल करती थी. You may not listen to the servants of God, you may not obey the word of God, at least listen to our youths whom the Lord is taking to hell, and then he showing them all these things. ते पिला एक बन मुशा स्कोर की चक्री की जंग ब्ले पिला बन मुशा स्कोर नी दे लकुन नो स्कैप एक ए कबा ओ ब्ले लो पनी एक नी का समलाय की नी के बार. आप हमारी बात नहीं मानते होंगे, परमेश्वर के वचन को मानते नहीं होंगे, लेकिन उन जवानों की गवाही को तो सुनिए जिनको परमेश्वर ने नरक दिखाया. वी आर नॉट सपोज्ड टू गो आफ्टर द वर्ल्डली पीपल. द वर्ल्ड विल पास अवे विद द पैशंस देयर ऑफ.
निम्दै यगवन बे न दिन यग परथै नमर का परथै कन सज्जना बात किता की रंग फंग की चंखा हमें संसार और संसारिक लोगों के पीछे नहीं जाना है क्योंकि संसार और संसार की बातें जाती रहेगी This wind of sin is carrying away many children of God from the presence of God. Barkatagal air jung pop munta ka be bakarano igi khun ki jung ble na khmat ki jung don rakat ki jung ble. Ye pop ki awaaz jo hai bahut sare logon ko parmeshwar ke sammukh se utha kar le ja rahi hai. Apart from that all secret sins you think that nobody knows nobody has seen that. Banna lor kata ki baro ki ta ki pop ki bari ki bhi pe prakhan ndan munu munu batte ndan munu bul bai le i kata aapki sari gupt kaam jiske bare mein aap sochte ho ki koi nahi janta hai koi nahi dikha hai there is nothing which will be kept secret everything will come out one day ndan kai kai ru ka bala ban rong ka bala bore baro ha ka wei ka si ke sapau tum karen se bar aisi koi bhi baat nahi hai jo chipa rahega sab kuch ek bar ek din khul jayega There was a boy. His name was John, little boy. Udan way you khana abo kateng John bana khana wa. Ek chota sa ladka tha, jiska naam John tha. He had a little girlfriend next door. Her name was Mary. Udan way khana ekun thei ba urong parlok iba kateng Mary iba sa marsanda yeng. Aur agle ghar mein ek choti si ladki Mary, wo uska dost thi. Sometimes they would fight together. They would be together. Ba teng teng kijo Yeshua paramaki ba kijo kele. कई बार वे लड़ाई कर लेते थे कई बार साथ में रहते थे One day she let out his secret which should not be which he thought should not have gone to his mother ते कवे के सिंह का तो यू ये कहता का पॉप कबाब दे ये कबन कई ये कहता का पॉप कबाब दे बन कमी जो कन टिप लेकिन एक दिन उस लड़की ने उस लड़के के बारे में कुछ गुप्त बात जो है उनकी माँ को बताया जिससे वो अपनी माँ को बताने के लिए नहीं चाहता था He was so angry with her वो उससे बहुत ज़्यादा क्रोधित हुआ। And then she wanted to somehow take revenge against her. He wanted to take revenge against her. बहुत लखवा एक बंद पनीर कपूर ये कहा। और कैसे भी उससे बदला लेने के लिए चाहता था। He was just thinking, what can I do? What can I do? How can I take revenge? Where can she be hurt most? वो परखान गन्ने कुम्नो कई कबंगला एक बन्ने या कबन पन मंग बन पन मनसाव या का हदो कता कता वो सोचता रहा कि किस प्रकार से बदला लेना है किस प्रकार से उसे बहुत अधिक दुख देना है वन डे शी हैड लेफ्ट अ डॉल ऑन द वे देख वे के सिंह का दंगा लामियो तो उत्सव हलंती एक बार ऐसे हुआ कि उस लड़की ने उसकी गुड़िया को ऐसे कई रास्ते में छोड़ दी थी शी लव्ड इट डियरली शी वुड कडल इट शी वुड किस इट शी वुड स्पीक टू इट देखा ये कता-कता है ताई सौ कैसे कदुक कैसे रा कैसे डो इता वो उस गुड़िया को बहुत ज्यादा प्रेम करती थी हाथों में लेकर उसे सहलाती थी चुंबन देती थी उसके लिए गीत गाती थी देन वन डे ही थॉट दिस इज द बेस्ट थिंग दैट आई कैन गो डू दे कोई किसी लो प्रखात वंग ने कहीं के लोग कता का लात का कबू को बखराव ए मंगला बनने बन पनीर कपूत ये का तो उस लड़के ने सोचा यही अच्छी बात है यही काम मैं करूंगा आई विल स्टील हर डॉल तो यू उकसाऊ जाऊंगा मैं उसकी गुड़िया को चुरा कर ले जाऊंगा देन वेयर टू हाइड द डॉल हंग अप ऑन बोल रही है तो उकसाऊ अभी उसे कहां छिपाना है ही वेंट टू द बैकयार्ड वो उसके घर के पिछवाड़े में गया ही वेंट टू द बैकयार्ड बैकयार्ड बॉल वाले से ताशनन दे दिए देन देयर वाज अ स्पेड बागडन कथा का स्पेड वहां पर एक हल था ओ इट वाज अ वंडरफुल रिवीलेशन ही थॉट उसे सोचा कि ये बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा प्रकाशन मिला है He dug a hole and then buried this, gave a decent funeral. बात उला ती ये गतले उला तेप ने उक्षो बात उला तप दगा खंडव आँग ने के लेंग उला देप तेप यो उसने वापर एक गड्ढा बनाया उस गुड़िया को उसके अंदर डाल दिया और वापर उस गुड़िया का दफन क्रिया चला लिया Completely covered it. She thought nobody knew about it. Ula por ula tap ya daga kata kendo ula tap ha manum dan manum dan boi itu bani iya kata. Puri tara se usse band kia usne socha ki koi bhi is baat ko nahi janta hai. Then next day he heard that girl scream. Deh kasi babu le ya sao ya kata kena kan thay baka linyar. Aur agle din usne dekha ki wo ladki chilla rahi hai. Did you take John? No, I don't know. Wang le iyo Joel wang am ngamtip. जॉन क्या तूने मेरा गुड़िया लिया नहीं नहीं मुझे नहीं मालूम His mother also believed what he said.
His mother also believed what he said. उसकी माँ ने भी उसकी बात को विश्वास किया. The relationship between both the families was gone. वो दोनों परिवारों के बीच में जो संबंध था वो टूट गया. Weeks passed by. कई सप्ते बीत गए. After the next rain, after the next monsoon. जब अगली बार बरसात हुई, then mama found something on something there. एक मी अगला ये बदन ऐ ऐ हंगता है. माँ ने देखा कि उसके घर के पीछे कुछ तो है. वो John, what is that? बागलांग John कई कताई. John वो क्या है? Mama, I don't know. मैं हंगते. माँ मैं नहीं जानता हूँ. You know what that Mary's mother had done? She had put wheat seeds in the doll and then sewed it. मेरी की माँ ने क्या किया था? उस गुड़िया के अंदर कुछ गेहूं के दाने डालकर उसे सिला दिया था. You know what happened? It just reproduced it wonderfully. The shape of the doll was beautifully reproduced. Came up. उतार वक्ते अगर रंडंग जो उतार उक्सो मंता उल्लप मी बोलापन उल्लपो पाऊं से जरांग हाँ का डर के जो उक्सो. और अभी वो गेहूं के दाने भी दाने में से अंकुर फूट निकलने लगा और वहां पर गुड़िया के आकार में गेहूं उगने लगा. They exhumed the body, whatever you call it, dug it out. फिर वे लोग जाकर उस जगह को खोद कर उससे बाहर निकाले. Parts of the doll. वहां पर उस गुड़िया का कई टुकड़े मिला. The words which you have spoken, the things which you have done, the things that you have thought, everything will come before the throne of judgment. Tin giba phila kran ki kam giba phila le wat ki je mot je prakhat je phi ek bari ru baro ke sa pao ke singi jang jing bishar. Aapki sari kriyae, aapne jo kuch socha hai, aapne jo kuch bola hai, wo sab nyay ke sinhasan ke samne prakat hoga. Even the things which you have spoken in the bed chamber, it will be proclaimed on the housetop, Jesus said. आप जो अपने सोने के कोठरी में जो कुछ बात किया होगा वो सब छत पर से पुकारा जाएगा, ऐसा परमेश्वर का वचन में लिखा है. Many are carried away by the wind of this sin, wind of wickedness. ये कि बोल रानो बहुत सारे लोग इस प्रकार से इस पाप और दुष्टता के हवा के द्वारा उड़ाए ले जा रहा है. There is no need for you to be worried, but you just fall at his feet, as it is mentioned in the book of Jeremiah. Just say, I admit my sins, I will do it no more. But आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है. आप उसके चरणों में गिरिए जैसे यिर्मयाह में लिखा है और बोलिए कि मैंने पाप किया है लेकिन और इसके आगे पाप नहीं करूंगा. If you are under the influence of the wind of sin today, you have to come out of it. यदि आज के दिन आप उस पाप की हवा के प्रभाव में हैं तो आप उससे बाहर आ जाइए. As we see from the book of Acts of the Apostles, chapter 27, the wind blew softly in the beginning, then afterwards it turned up into hurricane dawn. जैसे प्रेरितों के काम 27 अध्याय में हम पढ़ते हैं कि पहले वो हवा धीरे धीरे चल रही थी फिर यूरकुलिन कहने वाली एक आंधी होकर बदल गई. Wind of sin seems to be comfortable in the beginning, then afterwards it will tear you apart and you will make shipwreck of your faith. शुरुआत में ये पाप की हवा बहुत ही सुखदायी लगेगा लेकिन अंतिम दिनों में जो है वो आपको टुकड़े टुकड़े करेगा, आपके विश्वास के जहाज को तोड़ देगा. टाइम डजंट परमिट मी टू स्पीक मोर ऑन दिस विंड. इस हवा के बारे में अधिक कहने के लिए समय मुझे अनुमति नहीं देता है. We'll go to the
second wind. अब हम दूसरी हवा के बारे में देखेंगे. It is called wind of terror. बलंग बगतागल एयर जंगी जिम बकला. वो डर या भय का हवा है. When we turn to the book of Job, chapter 30, verse 15. अब ये पांच शो जोक लेने लाइफ होगा खट का बाखसन. अयुब का पुस्तक 30वां अध्याय का 15 वचन जब पढ़ते हैं. Terrors are turned upon me, they pursue my soul as the wind, and my welfare passeth away as a cloud. Praise be to God. This is called wind of terror. इससे घबराहट की आवाज़ करके कह सकते हैं. It not only affects a sinner, it can affect a so-called child of God also. ये हवा एक पापी के जीवन में प्रभाव डालता है, इतना ही नहीं एक परमेश्वर के बच्चे के जीवन में भी प्रभाव डाल सकता है. Job was a person who had a good testimony from God. अय्यूब ऐसा एक व्यक्ति था जिसने परमेश्वर की ओर से अच्छी गवाही प्राप्त किया था. इवन आफ्टर ही लॉस्ट ऑल हिज प्रॉपर्टी, आफ्टर ही लॉस्ट ऑल हिज चिल्ड्रन आल्सो, गॉड गिव्स ए टेस्टिमनी अबाउट हिम. दे व्हाट एट द एंड बा उरा डोलोट इग जिंग डन जिंग एम जंगु बारो की जगह की बुता व्हाट या की खोन की जंगु रु ने बंग री कंडंग या कथा के जिंगलोंग बे उसकी सारी संपत्ति खो जाने के बाद, उसके सभी बच्चे मर जाने के बाद भी वो क्या गवाही देता है. Now, what is this terror, wind of terror? ये डर या घबराहट की हवा क्या है. So then what will happen in future? Will there be more problems for me? What will happen in future? Will I have to face many more problems? कई कमान जाएंगा कि सी के नो नतुंगन यंग खंडो शुशु शी भून की चिंगे. मेरा भविष्य क्या होगा? क्या मुझे और भी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा? Terror is a word in English. It doesn't have an equivalent in any of our Indian languages. देखने के जिंग सरकाई है कि तीन पारे कम दन का वही पंक अंग्रेजी में घबराहट के लिए जो शब्द टेरर इस्तेमाल किया है उसका भाषांतर और किसी भाषा में ठीक से नहीं है. यू वोंट नो व्हाट टू डू, यू डोंट नो व्हिच साइड टू टर्न, यू वोंट बी एबल टू ईट, यू वोंट बी एबल टू स्लीप, यू वोंट बी एबल टू रेस्ट. फिम तब कई गब फिन्ने फिम लाए गबन फाश गब जंग ने शकमन फिम यो थिया फिम लाए गबन शोंग बम दन तक जिंग सुख से थिया भी. आप नहीं जानेंगे कि क्या करना चाहिए, किस ओर मुड़ना चाहिए, क्या कुछ करना है, इस प्रकार से आपका हालत दिखाई देगा. Entrust your whole life, your family and everything that you have into the hands of God. IT लगा जंग जिम ये के ये के सब मगे के बांध और के बंद किया है भी की ती की जंग बले. आपका परिवार, आपका जीवन और जो कुछ आपके पास है उसे सब परमेश्वर के हाथों में समर्पण कीजिए. You should believe that he that is into whose hands I have entrusted, he is able to take care of me and my family. बाद नग मगेज बा उटा उबा अलगाला आईटी ये की के बारो उलोंग ट्राउ बाला ये कबन बंद बंद सुमार कंडोंग यंगा बरी के ये कसम के जंगा. आप इस बात को जानना चाहिए जिसके हाथों में मैंने सब कुछ समर्पण किया है वो मुझे और मेरे परिवार का देखभाल कर सकेगा. अपार्ट फ्रॉम दैट यू शुड बी फिल्ड एंड फिल्ड विद द लव ऑफ गॉड बिकॉज परफेक्ट लव कास्टेथ आउट फियर. बना लोर कटा दन कम ये का बन पंडाप बजे पंडाप ये भी दे कजिंग ये कजिंग ब्रे नमर कजिंग ये के बजनाए का शब्द ना शबान ये कजिंग शब्द तीन बारो. उतना ही नहीं आप परमेश्वर के प्रेम से अत्यधिक भर जाना चाहिए क्योंकि सिद्ध प्रेम भय को दूर कर देती है. When that love of God diminishes, all these things will come upon you. ये हवा. When the love of God diminishes in your life, devil will try to play all tricks upon you. जे हबा बिदप ये कता के जिंग ये के जंग ब्रे सचान परशंग ये का कत बला कत या ये का बन वन राखी के बलंग परशावी. जब निश का प्रेम आपके जीवन में कम हो जाता है तो ये शैतान इन सब बातों को आपके जीवन में ले आता है. थर्ड विंड कल एयर का बलाइन तीसरी हवा. When we turn to the book of Proverbs chapter 27 verses 15 and 16. हमें पांच के किताब के प्रोवर्ब अर्पण्यो करखत खत नरी बखन्यो. नीति वचन 27 अध्याय का 15 और 16 वचन. हसन बखन रियो. A continual dropping in a very rainy day and a contentious woman are alike. Whosoever hideth her hideth the wind and the ointment of his right hand which berieth itself.
kajingjau waklem na pot khakasngi bahap slap e kamthai ga bayaka jia ge longa ju utau wan khang ya ka usu khang ya kal er bar ga kti ka mon jong u ga yekndo bat ka umphnyang. Please speak to God. Here are you playing. Parmeshwar ki stuti ho. Here it is mentioned about a contentious wife. Hangni la kran sapangat nga kabaye kabayaka jia. यहाँ पर झगड़ालू पत्नी के बारे में लिखा है। Where does contention arise from? ये झगड़े रगड़े कहाँ उत्पन्न होते हैं? When we turn to the book of Proverbs, chapter 13, verse 10. अंगिफाइश के किताब की प्रोबेब कन्नंगबा नीति वचन 13 अध्याय का 10वां वचन में। Proverbs 13, verse 10. Only by pride cometh contention, but with the well advised is wisdom. Out of pride comes contention. झगड़े रगड़े केवल अहंकार ही से होते हैं. Please be to God. परमेश्वर की स्तुति हो. I don't think there are such women here in Shillong. मैं नहीं सोचता हूँ कि ऐसी स्त्रियां शिलांग में हैं। They're all so humble and meek and mild as Abigail. बात की बार और किलोंग की बस नौरत की बस जमनूत बात की बार लोग जय जय कुम का अभिकेल। वे सब बहुत ही मन में दीन नम्र अभिकेल के मानद है। But if there is anyone here, you should come out of it. लेकिन अगर इस प्रकार से आप में से कोई भी है तो आप इसमें से बाहर आ जाइए. They will never give any peace to their husbands. वे अपनी पतियों को कभी भी शांति नहीं देंगे. You know, I used to go to Cyprus often. I used to visit Cyprus often. मैं कई बार साइप्रस नामक जगह पर गया हूँ. There were some Sri Lankan believers also there. बात बता के बाकी दन निभाएंगे कि बाहुंगे कने. वहाँ पर कुछ श्रीलंका के विश्वासी भी थे. Then a brother stood up. बाउता ओ पारो बंगे उल्लयंग. एक भाई खड़ा हो गया. If I give her one beating, she'll give me two beatings. माला लंगा आए काशी थाप कंथाप लंगा आर्थाम. यदि मैं उसको एक मार देता हूँ तो वो मुझे दो बार मारती है. If I mention one thing, she'll speak two things. यदि मैं एक बात कहता हूँ तो वो दो बातें कहती है. Some women want to rule in their homes. बात की डन की गंतई की बखवा एक बार संचार बलंग क्लिए अलौर की तंगा की जंकी. कुछ स्त्रियां अपने घरों में राज्य करने के लिए चाहती हैं. Oh, my husband, he doesn't have anything. He has got very little brains. बात ओ लोग जंगाते टिप ए रुएम दन जबिंग. मेरे पति के दिमाग में कुछ भी नहीं है. उसे बिल्कुल भी दिमाग नहीं है. If such things are such a condition prevails in your family, will there be peace? तेल रकम के नहीं के जिंगलों का दन ना के ये का सेम का जंग भी है तो फिर दन में जिंग सुख हंगता. यदि आपके घर में इस प्रकार की अवस्था है तो क्या आपके घर में शांति होगी? Whether she is right, whether she is wrong, she wants her word to stand. But चाहे वो सही हो या गलत हो, वो चाहती है कि सब लोग उसी की बातों को माने. A husband and wife, they were passing through a paddy field. But she looked. एक पति पत्नी चावल के खेत में से चल रहे थे. There was water flowing. It was soon after the harvest. Plenty of water flowing through the canal. बाकलंग डन केलंग लोंग तंग हटिएं जो के जिंगन कतु के निस्की बाकलंग का बदब दका उम बार कंटी का नला कतु. कटरी हो चुका था. बहुत भरपूर पानी था. ऐसे नाले में से पानी बह रहा था. Then husband looked at her and said, "You see, look at the field. It is just harvest is just over. How beautifully they have used the sickle." Teu tau lok long ya kalok peng ya kani kalengka kanu bak kahat begidang sudah pot yau jeng tung kanu kalong kata kabe itanan kani kalengka. Pendan kam ya kata kerasi kejangki. पति ने पत्नी से कहा, देखो अभी कटनी हो चुका है. कितने सुंदर तरीके से उन्होंने फसल काट ली है. कितने सुंदर तरीके से हंसुआ को उसने इस्तेमाल किए हैं. Immediately she said, What do you know? You don't have any brains.
They have not used the sickle, they have used the scissors. तब वो कहने लगे आप कुछ नहीं जानते, आपको दिमाग नहीं है. उन्होंने अंसुआ नहीं लेकिन सिजर को इस्तेमाल किए हैं. Probably she was a good tailor, I suppose. Probably she was a good tailor. हो सकता है कि वो अच्छा कपड़े सिलाने वाली थी. Husband tried to calm her down. They won't use scissors here. That's in your tailoring shop, not here. They are all wrong. Can you pardon come? Yeah, can see any. Kata ki pardon come hang tay po gidukan na basu jan hindi yung niya. पति उसे समझाने की कोशिश कर रहा था, नहीं वो सिसर तो यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करते, वो आपके कपड़े सिलाने वाले दुकान में इस्तेमाल करते हैं. आर्गुमेंट स्टार्टेड बाकलस दंग जेनिया. आर्गुमेंट आर्गुमेंट और वहां पर वाद विवाद शुरू हुआ. सिसर सिकल, सिसर सिकल, कंची उ अंगराशी, कैंची इस्तेमाल किया या अंसुआ इस्तेमाल किया. हस्बैंड गॉट एंग्री एंड पुश्ड हर एंड शी फेल इन दैट वाटर. पति क्रोधित हुआ, उसे धक्का दिया, वो जाकर उस नाले में गिर गई. Then it is he who has to pull her out of water now. बाग हूँ अमूल डंड कम में मंत्र मनुवन फूट पानी का नगत को अभी तो उससे ही उसे उसको पानी में से उठाना भी है. She was almost drowning in water, but still she would not relent. Her hands were out, still then she was showing this. वे डूब रही थी लेकिन फिर भी अपना बात नहीं छोड़ी. वो अपने हाथों को उठाकर ऐसे कैंची का चिन्ह दिखाते रही. Are they such beloved wives here in this Shillong? हाथों की दंमो कुम की ताकी ना कि वह एक हमने Shillong. क्या Shillong में ऐसी प्रिय पत्नियां हैं? From today onwards, you are going to submit yourself to your own husbands. Then they nang me sa kaman. Pidan kam ya kaban pandemile di halo jong lok. हाथ से लेकर आप अपने अपने पतियों के लिए आज्ञाकारी बनने वाले हो. Otherwise, this wind of contention, it will destroy you. You destroy your family life. It will destroy your children also. They will be scattered. Lam kum ta ka ne kal air jong ke jing ya kaja. नहीं तो ये झगड़े का हवा जो है आपके जीवन को नाश करेगा, आपके परिवार को नाश करेगा, बच्चों को नाश करेगा, तितर बितर कर देगा. Now we'll go to the fourth wind. अभी हम चौथे हवा को देखेंगे. When we turn to the book of Job, chapter 1, verse 19. और उसे हम जो परीक्षाओं का हवा करके कहते हैं. And behold, there came a great wind from the wilderness and smote the four corners of the house, and it fell upon the young men, and they are dead, and I only am escaped alone to tell thee. Teakmi kal erba na kari khlau kalawan, bakla shone ki saudong jong ka yeng te lahap halor kita gisamla, bakila yap bat satang mangam waybriu ngalalat im banyatu hami. It is a peculiar wind here. Teakalong kata kal er kabakham khla ang ne. It is a peculiar wind. All four winds striking against that house. ये एक अनोखा हवा है. चारों कोने में से जो है हवा उस घर पर मारती है. नबरो साउडंग का बे बका शो ये का ये. When there is south wind, there will not be north wind. When there is east wind, there will not be west wind. लड़ा का लंग के ताकल एयर का बच्चा ती का नम्बर का लेयर का बच्चा ती लड़ा का लंग का लेयर नमिंगी का नम्बर का लेयर का बच्चा बे सब गे. जब उत्तरी हवा चलती है तब दक्षिणी हवा नहीं चलेगी, जब पूर्वी हवा चलती है तो पश्चिमी हवा नहीं चलती है. Probably this was a whirlwind. हो सकता है कि एक बवंडर था. It struck against that house, destroyed everything that they had. शो ये कहता है ये कल पंजा चौ ये कहता है ये बर के बारों के बदन हंग तो. वो उस घर को मारा और उनकी सारी चीजों को सत्यनाश कर दिया. Yes, Job was a very good person. But at the same time, as far as children were concerned, we don't see them praying, we don't see them worshipping, we always see them feasting. All you joke long brew hawk
shepting you play, then him e patcha panki kunju ubokilong gumta, kim ju duai, nimpuli boki duai, next you get im sang tangajia kawai paramaki. ये सही है कि अय्यूब एक अच्छा व्यक्ति था, लेकिन उनके बच्चों को कभी भी प्रार्थना करते हुए, उपासना करते हुए हम नहीं देखते हैं, हमेशा खाते पीते हुए, मौज करते हुए हम देखते हैं। Yes, in spite of that, you may have to face that because it was permitted by God. हाँ, ये वाला कतारु वहाँ पे कबानिया कंडू वंशाय कताना मारुलाशाय का डबले। ये सब होने के बावजूद आपको उस हवा का सामना करना होगा क्योंकि परमेश्वर ने उसकी अनुमति दी है। A true child of God will have to face these trials. It is not to destroy you, but to strengthen you. क्यों कि वे शिष्य के जंग बले भयाप बनिए खंडो या कनी क्या के बकम कनी के जिंतन जो उन्हें ये कबान पंजात ये भी उन्हें ये कबान पंजाज बोरे भी। एक सच्चे परमेश्वर के बच्चों को कई प्रकार की परीक्षा अजमाइशों का सामना करना होगा, वो आपको नाश करने के लिए नहीं बल्कि आपको बलवंत करने के लिए है। It is a part and parcel of a true child of God. कनी कलंग जीवन तान अगर जी एम जंग की खून की जंग ब्लेई की बशिशा वो एक सच्चे परमेश्वर के बच्चे का भाग और हिस्सा है। You cannot avoid that. You have to face it. आप उससे दूर नहीं हो सकते हैं, आपको उसका सामना करना ही होगा। If you have not faced it so far, you wait for it. You will face it very soon. लगातार मंता पिपत या कंडो या कबकम करनी है, नहीं फिर से कंडो बगता कम स्लम। अब तक आप सामना नहीं किए तो आप रुक जाइए, बहुत ही जल्दी आप उसकी सामना करोगे। This wind will blow against you, against your spiritual life, against your holiness, against your faith life, against your unity and against the church of God also. ये हवा जो है आपकी पवित्रता के विरुद्ध में, आपके जीवन के विरुद्ध में, आपके हर एक बात के विरुद्ध में बहुत ही जल्दी चलने वाली है। Sometimes it will be in the beginning of your spiritual life. Sometimes it will be in the midway. Sometimes at the end of your life. Kalaban langa kabas nang jang kajing im kajang makanyam sim jafi. Kalaban wan nang deng jang kajing im makanyam sim jafi. Bar kalaban langpat kaban sabbe हकबकुट जंग चीम के नाम सेम जफी। कई बार वो आपके आत्मिक जीवन के शुरुआत में होगा, कई बार उसके बीच में होगा और कई बार अंतिम क्षणों में होगा। ड्यूरिंग दैट टाइम यू शुड नॉट क्वेश्चन एंड ग्रंबल अगेंस्ट गॉड एंड आस्क द क्वेश्चन व्हाई। पिमडे यगबन खिम पिमडे यगबन ओट पिमडे यगबन क्ली जिंग क्ली ओब्ले बनंग बले। लेकिन ऐसे समयों में आप परमेश्वर के विरुद्ध कुड़कुड़ाना नहीं चाहिए, ना ही उससे क्यों ऐसा सवाल करना चाहिए। देयर वाज अ चाइल्ड ऑफ गॉड इन मदुरई। मदुरई में एक परमेश्वर का बच्चा था। I cannot forget this story because I was interpreting this to one of our chief pastors. मैं इस कहानी को भूल नहीं सकता क्योंकि चीफ पास्टर के लिए मैं इस घटना के बारे में वो कहानी नहीं है, it is a true story. इस हकीकत को मैं भूल नहीं सकता क्योंकि चीफ पास्टर के लिए मैं इस बात को भाषांतर कर रहा था। हाँ, there was a believer, wife and children and seven wife and husband and seven children. एक परिवार में पति पत्नी और सात बच्चे थे। youngest child became sick and died. खून बरित दो बखत दो उलायम उलापंग बोलायम। सबसे छोटा बच्चा बीमार हो गया, मर गया। stood for divine healing and they gave the child to the Lord. बात किला यंग स्कैम नगमता के जिंपन के अबले बात किला आईटी युक्ता खिलूंग हाउ ट्राइंग ईश्वरीय चंगाई के लिए खड़े हुए उस बच्चे को परमेश्वर के हाथों में समर्पण किए। देन सिक्स चाइल्ड फेल सिक एंड डाइड नंगताई ताई कुन बन रियो रु इला कैंपांग बे लयाम। फिर छठवां बच्चा बीमार हो गया और मर गया। Then 5, 4, 2, 1 in the ascending order. But na hindiyan katang basan basaw balay baar ba bakatdo bunungkong. फिर पांचवा, चौथा, तीसरा, दूसरा, पहला, इस प्रकार से वे मर गए। Then after his wife fell sick and she died. बाद हदीन का था बकलयाम की खून का लक कल कैंपांग बकलयाम। और उसके बाद उनकी पत्नी बीमार हुई और वो मर गई। Then finally that brother also fell sick. बारा का बकादो उठाओ परारु उलाय ओ प्रभुगे उलाप कैंपांग। और आखिरी में वो भाई भी बीमार हुआ। Just imagine the opposition and the reproach that he would have faced
from his neighbors and from his relatives and from the church members. Teshu perkhan ya kata kejing sakaran ben ya kejing leran kamu day kaban sya nagi marjan marpa wat nagi parab ngay akabalang hero. सोच लीजिए, कल्पना करके देखिए कि उसके परिवारजनों से, पास पड़ोस के लोगों से, कलीसिया के सदस्यों से कितना निंदा और अपमान उसने सहन किया। Finally, when he fell sick, there was nobody to take care of him, so they brought him to the faith home. They have all the kempang dan menu-menu bansumariu, kumtakila wanraiu sepid home. आखिर में जब वो बीमार हो गए, उनका देखभाल करने के लिए कोई नहीं था, इसलिए उन्हें विश्वास भवन लेकर आए। Then someone asked him, brother. Are you not discouraged that all these things have happened to you? Dear Don Bhagwan man kliu ko para hatu phim no man siem phim srau kumno kumno ru bhakini ke ke bhano ki wanjae bhi to koi to unse sawal kiye bhai ye sab baatein aapke jeevan mein hui hai kya aap nirash nahi hue? You know what was the reply given by him? Phitab kai ke jo bhaap kajo आप जानते हो कि उन्होंने क्या उत्तर दिया? You see how good my God is. आप देखिए कि मेरा परमेश्वर कितना भला है। After losing all seven children and wife and he is now at the point of death, he says, how good my God is. Adien bula dulut yaki taki nyongut ki khun yaka lok kaju ba menta ula dan yak ayar tiya timir kising yak uong pat hapi I hedu kanu ublay jangau long babha. उसने अपने सात बच्चे पत्नी को भी गवा दिया और आखिरी में वो भी मृत्यु के छोर में है फिर भी कहता है मेरा परमेश्वर कितना भला है। Then he asks, how come you are telling you lost everything? देखना था कि उसने लंगा क्या कुन्नो कहीं पिला बनाऊं बोलूं बाबा पिला डोलो दिखे गए बारो। तब उस व्यक्ति ने उससे पूछा आप ऐसे कैसे कह सकते हो आप सब कुछ खो दिए हो। Thank God there was no media those days, otherwise they would have put it on the media for the whole world to see. ते आइंगो यो ब्लेइ बाकिम दरगिनी की मीडिया हकी तो की कोर की बोर की बपन बना खुबोर का लम्गुम्ता हकी तो की इसकी लड़ा की दन की तो किंजर लपन बना ऐसे का प्रथाई बार रखोए। परमेश्वर की स्तुति हो कि उन दिनों में ऐसे कोई मीडिया नहीं था, नहीं तो वे लोग इसे सब डाल देते थे कि सारा संसार इस बात का पता लगा सके। What was the reply that he gave? उसने क्या उत्तर दिया जानते हो? If it had been the other way round, यदि ये बात उल्टा होता, had I died first and my wife and other children, and if the last seventh child had remained, how difficult it would have been for the child. Tewang ladang ayat nang kong mga nang tasakalong nang taki kunjong akin sedang manyap na do bon nang kong hadu bukhadu hadu kanu kajing e ka bakraw tau bukhadu unya kanu. यदि मैं पहला मर जाता फिर मेरी पत्नी मर जाती और उसके बाद एक एक बच्चा मरता और आखिरी में मेरा छोटा बच्चा यदि अकेला रहता तो उसके लिए कितना मुश्किल होता था। You must know that there are such gems in this mission. बापी डन कम या कबान टिप बगी डन कम की ता कि माओ कोडोर हाँ करते ही। आप इस बात को जानना चाहिए कि इस मिशन में ऐसे भी कुछ मोती है। Not only servants of God, such wonderful believers we had, and they have established this church. बात अम तंगी शकरी जंग ब्ले हिंदी की डन कम किता की बंगे की बस सुमार बर्री कंडों ये के जिंगे के जंग की है का बालंग केवल सेवा की नहीं लेकिन हमारे लिए ऐसे अद्भुत विश्वासी भी हैं जिन्होंने इस कलीसिया की स्थापना की है। दे सेड गॉड नोस हिज बिजनेस देन एनीवन एल्स नथिंग विल हैपन टू मी नथिंग विल हैपन टू माय फैमिली इन दिस बॉडी आई विल सी माय रिडीमर baru job long bakal laban dulut yeke baro ke kam ke jam ke jenga ngalaban dulut yek nedong serong wat yek ni ke jeng kot jeng kia ka metru ne ha ke ni ke met ngan sai iyo blai aur vi kehte hai ki parmeshwar apna kaam ko janta hai parmeshwar jo kuch karta hai wo theek se karta hai isi sharir mein main apne chudane walon ko dekhunga who is the greatest saint vai ta rukho bakhrautam sabse bada sant kaun hai when you are taken through that path when everything is spoken when they speak lies about you falsehood you should not question God the greatest saint is one who doesn't ask question why te urukoj ubashisha ubakrautam uang tahabu hab yang banyak ye kita gijing tonjo ke bakraw kata bala bala kenan ben la kenno bandai u la kenno lamleru उमजुकली वतंगवे गिजिंकलीरु परचायो ब्ले जब आप ऐसे मार्ग से गुजरते हो लोग आपके बारे में झूठ बोलकर आपको तंग करते हो उसी समय में आप परमेश्वर से कभी भी क्यों ऐसे सवाल नहीं करना सवाल नहीं करने वाला व्यक्ति ही सबसे बड़ा संत है यू वुड हैव हर्ड अबाउट द ग्रेट
British chemist Isaac Newton. Let's see if they are so. Sepang tu chemist makraut tam jaga dibilan ubah keteng Isaac Newton. British ke jo chemist Isaac Newton, unke bare mein aapne suna hoga. He was a born again Christian and he had accepted Christ. He had the hope of eternal life. Ulong ta ubra yo ye kajin kapan kajin ka asien umu Christian ubra yo ye kajin kan men yo kajin bom jukut. वो दोबारा जन्म लिया मसीह था, वो मसीह यीशु को ग्रहण किया था और उस नित्य जीवन के बारे में आशा थी। At the time of his death, हाँ पॉल जगह जिया कजो। उसकी मृत्यु के समय में, Someone asked him, दल के भगवान ने बंद किया। कोई तो उससे सवाल किया। So what are your presumptions now? What are your hypotheses? ते बंता तो सब कई कता के जिन पर खात के जिन पी लेने कई कतु कर जो कई कबा पी भी कहे। सर अभी आपका अनुमान क्या है? What do you say about it now? I hope what you understand the meaning of the word presumption. These scientists always say it can be this, it can be this, it can be that. बात कंबन फिट भी कई कथा कर कम प्रखात जंगनी के साइंटिस्ट किला एक बन प्रखात दकमनी किला बन प्रखात दकम चाय किला बन लंग कमनी किला बन लंग कम चाय रो आप अनुमान शब्द को कैसे समझते हो नहीं जानते हो लेकिन वैज्ञानिक लोग कहते हैं कि ऐसा भी हो सकता है वैसे भी हो सकता है ये गेव ए ब्यूटीफुल रिप्लाई वहां आई ये कजिन जो बाप का बस सोच यंग का जगह था उसने बहुत सुंदर उत्तर दिया आई एम एट द एंड ऑफ माय करियर नाउ वमता आटन ने कब कट जंग के जिंगम के जंगा I am at the end of my lifespan. मैं अपने जीवन के अंत में पहुंचा हूं. I don't give my head for presumptions. Dengam ai jak ngam ju ai ngamai ti shu ka clear jana ya ka bangan se par khan da kum ni rakum chahe. अभी अनुमान लगाने के लिए मैं अपने सिर को इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं. But I give place only for certainties. Certainties. सेन रहेगा आज जगह तंग ये की जगह के एक वशिष्य हैं। लेकिन जो स्थाई बातें हैं, जो जरूर होने वाली बातें हैं, उसी बातों को मैं सोचता हूँ। This song became famous because of Isaac Newton. बागने के जलवाय के लोग था कब पाऊनाम कता कता नमर Isaac Newton. Isaac Newton के कारण ये बात भी बहुत ही मशहूर हुआ। But I know him, I have believed him. And I'm persuaded that he is able to give that which I committed unto him against that day. But I know I have believed and persuaded that he is able to give that which I committed unto him against that day. Hallelujah! Hallelujah! We'll go to the fifth wind. Paivatashikal air kabasan. Avi pachvi hava. You should be very, very careful about this wind. You don't listen to every sermon. Don't go to every meeting. देवीदन कम या कबा फिर सोचो मैं मसुमर भाई ये गने कले एक माँ बा फिर दे ये कबा लेच्छ की जैसे बारो आशे के में गुनो की जैसे ये हवा के बारे में आप बहुत ही चौकस रही है मैं वही बोलता हूँ आधा बोलते हैं don't listen to every message don't listen to every doctrine हर एक संदेश और हर एक उपदेश को आप मत सुनिए वंदम शास्कोर ये गनो गनो या बारो की खुबार वंदम शास्कोर गिनो गिनो की जेही कही तंदा है We turn to the book of Ephesians chapter 4 verse 14 और अभी पास के एपिसोड्स को नंग बसाओ कट खर का बखत साओ जब इफिसियों की पत्रिका चौथा अध्याय का 14 वचन पढ़ते हैं We call this wind of erroneous doctrine अर्थात हमने एक दागल ए जो कि जेही कही वो बकला बारो इसे झूठे उपदेश की हवा करके कहते हैं That we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Bakumta ngin omlong shogikna yagi bala penshat kenting bat bala rongno keleng dakal air gajingi kai baro dakabut shalai gibreu ha gajing le senti kat bakum gabut sniu gajingi kai bakla. There are erroneous doctrines about the
truth of salvation. Tadan kata ke jehi kai ke baklas apang jesisa jage jepene. उद्धार की जो सच्चाई है उसके बारे में भी कुछ गलत उपदेश बताते हैं। One group says, one saved is ever saved। कोई का कनून के यही कई बा, शिष्यन बाल अपने में भी फिर नॉन ब्लेयर जिंग इम्स जिंग पर एक झुंड कहते हैं, आप एक बार उद्धार पाने से हमेशा के लिए उद्धार पा लिए हैं। Time doesn't permit me to speak more on this subject। बाकी पौर कम शायना इस बात के बारे में अधिक कहने के लिए समय मुझे अनुमति नहीं देता। There are erroneous doctrines about water baptism, Holy Spirit, life of separation. कि दंग की तरह की जेही कई की बकला सफांग की जेपन बपतिस्म सफांग मुस्लिम को बात सफांग की तरह की जेही कई जिंगशिशा। पानी की बपतिस्म, पवित्र आत्मा का अभिषेक, अलगाव का जीवन, ये सब के बारे में गलत उपदेश बताए जाते हैं। About divorce and marriage also, you can have four husbands and five wives even when they are alive. शादी के बारे में और तलाक के बारे में भी कहते हैं, जीते जी आपके चार पत्नी और पांच पति भी हो सकता है। Don't give place to any of these erroneous doctrines. वन नमाज़ कहाँ ये बकुम के नेक जिंग ही कहाँ की बक रहा। इन सब गलत उपदेशों को सुनने के लिए कान मत दीजिए। One husband, one wife. When the first husband dies, when first wife dies, then you can get married again. एक ही पत्नी होनी चाहिए। पहला पति मरने से फिर दोबारा आप शादी कर सकते हो। Some say that there is no hell, there is no heaven. कि डन पर की भाई कहे बाम डन डुजक डन ब्रेन। कुछ लोग कहते हैं कोई नरक नहीं और स्वर्ग भी नहीं। There is something called humanism or humanist manifesto. बात की डन की ताकि भई खत की भई कई ये कहता का ह्यूमनिज्म यानी ये कहता का ह्यूमन मैनिफेस्टो ह्यूमनिज्म या ह्यूमनिज्म मैनिफेस्टो करके कुछ बात है। इन व्हाट डू दे से कई के भगियाओ वे क्या कहते हैं। देयर इज नो हेवन, देयर इज नो हेल। डन का बनेंग डन का दुजा ना ही स्वर्ग है ना ही नरक है। देयर इज नो नथिंग कॉल्ड राइट नथिंग कॉल्ड रॉन्ग। बम डन कई के बाफिलाबन अंग बकलंग बटे डन के बाफिलाबन खत पक बखला। सही और गलत ऐसा कुछ भी नहीं है। Whatever you feel like doing, you do it. ये कहीं कहीं कभी सो क्या बनले ले ये कैसा? आप जो कुछ करना चाहते हो उसे कर लीजिए। If you feel like committing suicide, do it. बाला ने भी सो वापिस पंजाब में ले दिया ले ये कैसा? यदि आप चाहते हो कि आत्महत्या करें तो कर लीजिए। They are rewriting the word of God. They are again rewriting the word of God. अब यंग सही स्टीन ये कहीं स्टीन जंग ब्रेक कर तुम कुछ सो वे परमेश के वचन को दोबारा लिख रहे हैं। There are erroneous doctrines against Zion and entire sanctification and against celibacy. बात क्या डन किता कि ये कहे कि बाबा का परशा एक Zion परशा ये कहता कि जिंपन कंधन खोज। सियोन के बारे में संपूर्ण पवित्रता के बारे में और शादी किए बगैर रहना इन सब बातों के बारे में सब गलत उपदेश बताए जाते हैं। इट्स ऑल नॉट नेसेसरी कि ये मारो कि लंग है कि बदन काम ये सब बातें जरूरी नहीं है। देयर ऑल एरोनियस डॉक्ट्रिन्स ऑफ द पेंटिकॉस्टल मिशन कि ये बारो कि लंग जी कई बकला जंग का पेंटिकॉस्टल मिशन वे कहते हैं कि ये सब पेंटिकॉस्टल मिशन के गलत उपदेश हैं। यू गो थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड आप परमेश्वर के वचन को पढ़ कर देखिए। ओल्ड सेंट्स दे हैव प्रिंटेड सो मेनी बुक्स डॉक्ट्रिनल बुक्स बाकी ताकि रूह को एक नोब किला प्रशन बल अपन मी की बोन की ताकि कब की बकरम सपन की ताकि जी कहे की बशिशा। हमारे पुराने संतों ने कई उपदेश की पुस्तकों को प्रकाशन किया है। डोंट लिसन टू ऑल मैसेजेस सब संदेश को मत सुनिए। इट इज an erroneous doctrine, it's a wind, you'll be tossed to and fro. If you listen to that, you'll think that that is right. If you listen to this, you'll say this is right. बाकलंग की ताकि जी कहे कि बाबा क्ला केलंग मुंगे ताकल एयर के बपन शार कंटिंग एपी लाड़ भी सब ये का चाइरु कंपन शार कंटिंग एपी लाड़ भी पाए बस सब एक नेरु कंपन शार कंटिंग एपी ये गलत उपदेश की हवा से आप यहाँ वहाँ उछाले जाओगे। एक उपदेश सुनने से आपको लगेगा ये सही है, दूसरा सुनने से आपको लगेगा वो सही है। many old believers, they were interpreting for our chief pastors. Now they are gone from this. कि बबून ताकि बाप बाप की बंगे कि बड़ा रिम कि बड़ा रंग बा कि बड़ा स्लम मारो कि बेजुपन कलाक तीन ये किसी पास्टर मंचा किम दंशो बनी है। हमारी कई पुरानी विश्वासी जो चीफ पास्टरों के लिए भाषांतर करते हैं वे भी आज हमें छोड़कर चले गए हैं।
We'll come to the last wind. Namantang paashkal air ka bakhado. अभी हम आखिरी हवा को देखेंगे. That is called. That we'll come back to our key verse. That is wind of the Holy Spirit. बात ये कहता है इन कदे के तो के खट में लपुली के बस लंग कल एयर के जाऊं मुंसी मुखों ये हमारे मूल वचन की ओर लौट आएंगे. ये जो है पवित्र आत्मा की हवा है. It is this wind that we all need. बात कदे के नहीं कल एयर के बंगी बार अंगी ढंकन. ये हवा हम सब के लिए आवश्यक है. It's not only for this message. Continue to pray on this subject. It is not only today. You continue to pray on this for this. But om tang mentang sini ini penting. Ya kawan yang lap, beri kawan tua ini hello kan ini kawan. सिर्फ आज संदेश सुनते वक्त ही नहीं, लेकिन लगातार आप इस विषय के लिए प्रार्थना कीजिए. When the wind blows, it will not be seen. You will not be able to see, but you can see the effects. जी हाँ बकले एयर का बे फिनुमा बनी ई बकले एयर ने फिला बनी ई के ई के बा मी ना के जिंग बे जंग का है. जब हवा चलती है तब आप हवा को तो देख नहीं सकते, लेकिन उसके प्रभाव को आप देख सकते हो. Sometimes when you get filled in the spirit, you'll be thrown out. बगदन की पौर की बान पंडा पिपी डो मुसी मुखो बान पन बान पन पन शांत पन करोंगे भी शनि सताएं. कई बार जब हम पवित्र आत्मा में भरते हो तो आपको उठाकर फेंक देते हैं. There was a believer who joined us from IPC. There was a believer who joined us from Indian Pentecostal Mission. But done way bolak balawan don punya sahabat ni nak IPC. Indian Pentecostal Mission ka ek vishwasi tha jo aakar humse humme mil gaye. They were all getting filled in the Spirit. Hum bano ke dabne munse. Ye sab pavitra atma mein bhar jate to the. He said, I know how to preserve myself. बहुत नातिब की मैसेज या कबान सुमार बा बंदरी कंडंग ये लेते हैं. उसने कहा कि मैं अपने आप को कैसे रखवाली करना हूँ मैं जानता हूँ. There was a revival meeting going on. तो ये कहा डन कहता कि जी ऐसे एक पन केम तो माँ का बनाई है स्टंग बट नंग यान चकमान. एक बेदारी की सभा चल रही थी. Then as the power of God came upon him also. जिन दो ये कहता बोर के जंग ब्लेक ला हाँ बल्लो रूटा उबगे. परमेश्वर का सामर्थ्य उसके ऊपर उतर आया. He who said I will not budge from that place. वो एम लंदन की ना जगह का मंगेशंग. वो ऐसे कह रहा था कि मैं अपनी जगह से बिल्कुल नहीं हिलूंगा. God filled in the spirit and there was another brother with a pot belly. He got a blow in his belly. ते लपन डब्ल्यू डो मुझसे मुखो बुद्धन वही पार उपना मैं बुद्धन हसंदा जो बुद्धन के तंबुच वक्त लगभग तंबुमियो. और वो इतना ज्यादा आत्मा में भर गया कूदने लगा. पास में और एक भाई बैठा हुआ था जिसका पेट बहुत बड़ा था, वो जाकर उसके पेट में मार दिया. And that brother was telling, I got a blow in my stomach. देवता परम लोग शास्त्र राह का पा. बाद में वो भाई कहने लगा कि मेरे पेट में मार मिला. Even today, that wind started blowing from the day of Pentecost. Even now it is blowing. They what had you mentioned? You can see Pentecost. Had you mentioned that the air cap dung lay there? वो हवा जो पेंटिकॉस्ट के दिन में चलना शुरू हुआ था वो आज भी चल रही है. We read about that in the book of Acts chapter 2. अब ये पुले काम के अवस्था का नंग बाहर. प्रेरितों के काम दूसरे अध्याय में हम इसके बारे में पढ़ते हैं. It came like a mighty rushing wind. वन बे कम का था कल एयर बा कब बे कर था. वो बहुत बड़ी आंधी के समान आई. What are you supposed to do for that? लेकिन यू ये कहता. इसके लिए आपको क्या करना है? Two children, two boys, two girls. Two elderly ones join together and pray. Jee argot ki khana shrang argot ki khana ganthai argot ki taki bola rang ba ki ba dandhang tha. Do ladki do ladkiya do bujurg log aap ek sath milkar prarthna kijiye. In 1914 there was a revival in Indonesia. बारागस्नम खाकनाइस पाखा सागला जन का रिवाइवल ला इंडोनेशिया. 1914 वर्ष में इंडोनेशिया में एक बहुत बड़ी बेदारी हुई. टू ब्रदर्स फ्रॉम द सेम फैमिली स्टार्टेड टू प्रे फॉर अ रिवाइवल. ये आर्मी की पना नगाजियन नगजो कलंगियन क्लास टंग बंदुआई बोब्लेन पां ये का रिवाइवल. उतार पाए हुए परिवार से दो भाई लोग मिलकर बेदारी के लिए प्रार्थना करते रहे. फॉर फ्यू वीक्स एंड मंथ्स दे प्रेड. देखा दुआई देखी तेरे ऊपर की बनाए. कुछ सप्ताह तक महीनों तक वे प्रार्थना करते रहे. दो पुअर देवर लिविंग इन अ शैकल. किलंगी ब्रियो की बड़ोक की एम बकिस्टों की सा तंगीता यिंग यिंग परम. वे गरीब थे, झोपड़ी में रह रहे थे. From far someone saw this thatched house was on fire.
दूर से कोई तो देखा कि वो झोपड़ी में आग लग गई है। मैंने उस जगह की ओर भाग कर आए। इट वॉज इज होली फायर, इट वॉज नॉट बाथ फायर, इट वॉज होली फायर। और कोई आग नहीं थी लेकिन ये पवित्र आग जल रही थी। इन द विंड ब्लोथ वाटर फ्लोथ बाबा का लेर का बे का उमरू का तू हवा चलती है पानी बहती है। When we turn to the book of Psalms 147, हमने पांच का साम का विशेष पांच सौ बुनियाँ हूँ। भजन संहिता 147 में हम देखते हैं। When the wind bloweth, the water floweth. हवा का लेर का बे का उमरू का तू जब हवा चलती है तो पानी बहती है। Read that verse. 147 verse 18. He sendeth out his word and melted them. He causeth his wind to blow and the waters flow. There is a beautiful explanation of this river in the book of Revelation 22, in the book of Ezekiel chapter 47. इस नदी के बारे में बहुत सुंदर विवरण प्रकाशित वाक्य 22 अध्याय और एस्केल 47 अध्याय में दिया गया है। As we sang yesterday, where the rivers flow, there is healing. जैसे हमने कल गीत गाया था जहाँ ये नदी बहती है वहाँ चंगाई है। Where the rivers flow, the dead people will rise up. जहाँ ये नदी बहती है वहाँ मुर्दे जी उठेंगे। Where the, this river flows, there will be trees on either sides. ते चनो चनो बगने का वागत हो के दंग के ताकि डेंग हबारो अरलियांग। जहाँ कहीं ये नदी बहती है उसके किनारों में पेड़ उगेंगे। They shall be called trees of righteousness. वाखर के ताकि डेंग जगह हक। इसे धार्मिकता के वृक्ष कहते हैं। Where this river flows, you must understand that there will be plenty of fishes. और जहाँ कहीं ये नदी बहती है वह बहुत आयत से मछली होगी। I'll just mention one verse and finish my message. एक ही वचन कहकर संदेश को समाप्त करूंगा। That is the greatest blessing of Ezekiel chapter 47. ये सबसे बड़ा आशीष है एस्केल 47 अध्याय में। Kindly underline that verse in your Bible. Kindly underline that verse. So वहाँ underline ये कहने का ठहर अगर Bible के जाऊँ फिर। शास्त्र में उस वचन के नीचे आप रेखा खींचिए। Ezekiel 47 verse 8. एस्केल साउथ न्यूल नंगे ठहर का बफरा। एस्केल 47 अध्याय का आठवां वचन। Then said he unto me, These waters issue out toward the east country and go down into the desert and go into the sea, which being brought forth into the sea, the waters shall be healed. Telo ong hanga kine ki gimi no shakarimi ngi bat gito arsut shaka araba bat kinang to shapanga duriau shaka duriau ken ki yak balapin mi no kinyato bat yaki on panbha. Have you ever observed this verse? हम इस वचन को ध्यान से देखें। You see, all Indian rivers, they flow into fresh water, flows into the Arabian Sea or Bay of Bengal, and they become salt water. ठीक है की बा के बभा नगिनि की वा की तो चगा दुरियो लगालाम लोंग चगा दुरियो अरेबियन लनिशन लोजे नुरु की कलालोंग की डाकी उमलो। भारतीय नदियों के बारे में देखते हैं कि मीठे पानी का ये नदियां बहकर अरबी खाड़ी में या फिर हिंद महासागर में खारे पानी में मिल जाते हैं। That is natural. कता का देख बा का कई कई जंग मरियां। ये तो प्राकृतिक है। But this is supernatural. ये इन रेगे नहीं पा कलन का जंग तक का बोर का बस चलन्दन। लेकिन ये अलौकिक है। So what is happening here? कई का बच्चे आंगने। यहाँ पर क्या हो रहा है? Fresh water which comes from the throne of God or from the temple of God flows through the desert and falls in the sea and the sea water is turned into sweet. temple
ताजा पानी जो परमेश्वर के सिंहासन या उस मंदिर में से बह निकलकर वो मरुभूमि में से बहकर फिर जाकर समुद्र में गिरती है और समुद्र के पानी को मीठा कर देता है. Don't you call it miracle? हाँ तो हम खाते ही कहने कहने के लोग कम फला. क्या आप इसे आश्चर्यकर्म नहीं कहते हो? What do our youth say? कहे कि बाप यंग. हमारी जवान क्या कहते हैं? Oh, this convention time, I was very good boy, very good girl. ती कहे कि बाकी समला के हो करिए convention देख लोग बा. सम्मेलन के समय में बहुत अच्छा लड़का बहुत अच्छी लड़की थी. But I went back to the world. And I became like my friends. Hoi kalong ko bahang le yaso ektin ko bahan de bangalit pat sa ko pertay ng kalong per kalong riu pertay. Main wapas sansar mein laut gaya aur mere doston ke saman ban gaya hu. If you have tasted of the river of life, nayla da pila ma chi sha ba pila di ye ka ka um jo ke jim. Yadi aap jeevan ki nadi ke swad liye ho, you will change them, they will not change you. आप उनको बदलेंगे वे आपको नहीं बदल सकते हैं. This sweet water will not become salt water. ये मीठा पानी खारा पानी नहीं होगा. This sweet water will change the condition of the salt water. देखने का उमगबा चियांग गबा बंग कन बनकलाई के जिंगलोंग जंगता का उम्मनो. ये मीठा पानी उस खारे पानी की परिस्थिति को बदल देगा. Do you believe that there is such a wind in our midst tonight? Bangai baka bakum kane kala ek be hang ye hang hakani ka me apne jungi. Kya aap vishwas karte ho ki aaj ki raat mein aisi ek hawa hamare beech mein chal rahi hai? All those who would like to be transformed and carried away by this river, only such people stand up. Mugi to baro ki bomba ki kwa ek baka kadne kala air kan kan ra eki bat bage ek jim joki man kala. जो लोग रूपांतरित होना चाहते हैं इस नदी के द्वारा बहाया जाने के लिए चाहते हैं केवल वही लोग खड़े हो जाइए. This gospel is not for all. कनिका गॉस्पेल कम नहीं नगम चाह बारो. ये सुसमाचार सबके लिए नहीं है. It's only for those who dedicate themselves. I don't want this worldly fashions. I don't want to live according to the course of this world. I would like to live for Jesus. ये उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि मैं संसार के फैशन के अनुसार संसार के ढंग के अनुसार जीवन बिताने के लिए नहीं चाहता हूँ, मैं यीशु के लिए जीवन बिताऊंगा. All those who say, I would like to change the world cannot change me hereafter. बात बारो की जो की बांग मंगा ख्वा बन पनकलाए का प्रत्यय अम्ब का प्रत्यय कन पनकलाएगा नंग नीचे खमान. जो लोग ये कहते हैं कि मैं संसार को बदलने के लिए चाहता हूँ इसके आगे संसार मुझे बदल नहीं सकता. Only such people stand up. तो ये कम की चाहता हूँ सुबह ये केवल ऐसे लोग खड़े हो जाइए. Oh, let an anointing come upon us. अभिषेक हमारे ऊपर उतरने दिए. Let an anointing come upon us. आए बगे जाकर जिंपन स्लैक अनवान हाँ बल और चंगे. The wind listeth and we don't know where it goes. Bagadagal air ke baam tip kamalak to kalang kal air lang thari. Hawa chalti hai lekin hum nahi jante ki wo kahan jati hai. Sometimes you will see the bucket and other things hanging on the tree. Baad pilat ke dang ki paar ke apni ye bagani ka air lang thari ka be ki boti jang phi ki shatrong bar kis din hangte hai lord jim. Aur kai baar aap dekhte honge bucket ya dusra kuch cheez vriksh par tanga hua hai. It heals your soul first. It heals your soul first. वो पहले आपकी प्राण को चंगाई देता है. क्या नंकंग का मंसीम जाऊँगी? Then it heals your body also. नंता का बन क्या का मर्द का जाऊँगी रो? फिर आपके शरीर में भी चंगाई देता है. Third thing, through you many others will be made sweet. बस अगर वही पाल लंबा का जिंग लंबा जाऊँगी ये कि बबुन की वही पात के सकला लंग की बस यंग. और तीसरी बात आपके द्वारा दूसरे लोग मधुर हो जाएंगे. The world which has never seen such revival will see it in the coming days. Tab par thai ka bam padi ikum kat kum kata kar revival kan sa e kine ki si ke bas wan. Is sansar ne ab tak jo bedari nahi dekhi aisi bedari ko aage ke dinon mein dekhega. Close your eyes, don't open your eyes now. Khabre ki khamat wan pe ki khamat jaung phir. Aankhon ko band kijiye, aankhon ko kholna nahi. Even children, close your eyes now. War kini khana re khabre ki khamat jaung phir. Bachche bhi aankhon ko band kijiye. So there is a blessing for you also. क्योंकि आपके लिए भी एक आशीष है. There is a blessing for the children also. कदन के जिंगर खुगवा नगमता के खना रेट रो. The youths, present day youths, you are going to shake the world.
bat ke lagi parthai ke bam ngeki samna ke bam ko acho ek ban laung ke bakanja parthai aaj ke din mein jo jawan hai aap sansar ko hilane wale ho the wind bloweth the water floweth kal air ka be bat ka ka tuj hawa chalti hai jal behti hai it's a healing healing water tanga bapan kya ये चिंगाई करने वाली जल है close your eyes खबरों के खमार के जाओ आंखों को बंद कीजिए will you make a small prayer बागन प्रलंगिंग दवाई भरे हम छोटी सी प्रार्थना करेंगे Lord, I would like to have that I would like to experience this wind once more trying a kwa yakaba ngan yo igani barban mat yakak nikal air ke jim jo परमेश्वर मैं और एक बार इस हवा को अनुभव करने के लिए चाहता हूँ Yes, I had experienced it once upon a time. हाँ, एक समय में मैंने इसे अनुभव किया था Now I want once more. अभी और एक बार मैं इसे चाहता हूँ To a larger extent. To greater extent. जितना ज्यादा हो सकता है Let this wind sweep me off my feet. ये हवा मुझे उठाकर ले चलने दे Let the love of God constrain me. I will love Jesus more than at any other time. परमेश्वर का प्रेम मुझे विवश करने दे मैं उससे सबसे अधिक प्रेम करूंगा जस्ट क्लोज योर आइज खबरें की खमान जाओ आंखों को बंद कीजिए शराब खतरा रख